दोस्तों, आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ 3 ऐसे अलार्म क्लॉक जो आपके पड़ोसियों की भी नींद उड़ा सकती है। नंबर 3, हेलीकॉप्टर अलार्म। जैसे ही अलार्म बजता है वैसे ही रिंग हवा में उड़ जाती है और तब तक आप इसकी रिंग को अलार्म क्लॉक पर नहीं लगाते तब तक अलार्म बजता ही रहेगा। नंबर 2, रनिंग अलार्म। जैसे ही अलार्म बजता है वैसे ही ये क्लॉक भागने लगती है और जब तक आप इसे पकड़कर बंद नहीं करते तब तक ये आपको बजता ही रहता है और इधर उधर आपको भी भगाते ही रहेगी। नंबर 1 पर है मैट अलार्म। ये अलार्म जैसे ही बजता है तो आपको इसके ऊपर 15 सेकंड तक खड़ा होना पड़ता है। जब तक आप खड़े नहीं होगे तब तक ये अलार्म बजता ही रहेगा। आप किस मोबाइल से वीडियो देख रहे हैं कमेंट करके बताओ।